तो वेलकम है आपका मेरे चैनल पर। आज फिर से मैं हॉन्टेड जगह में आ चुका हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा इस चैनल को और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और मैं अभी टाइम हो गया है, ज़्यादा टाइम हुआ नहीं, 11:40 है। मैं टाइम बता देता हूँ, आपको बताएं। और कैमरे पर है तनुज नेगी। और हम इस हॉन्टेड जगह में यहाँ पे ऐसे ये सिस्टम ये है कि बहुत पहले की बात है, 1982-83 की बात है। मैंने अपने दादा से सुना था कि यहाँ पे जो जगह है, यहाँ से ऊपर का जो जगह है, यहाँ से नीचे की जगह जो है, तो यहाँ पे कई बहुत पहले कोई 7 आदमी चलते थे जो सर पर आग लेके चलते थे। सर पर आग जलती थी उनकी, तो यहाँ से ऊपर चलते थे ऊपर तक के लिए। तो वो चलते थे और थोड़ी सी आवाज़ करते थे। तो बहुत जो ये पर ये ज़रूर है कि जो वो चलते थे, अब हम उसको उनको कुछ भी नहीं बोल सकते। वो हार्मलेस थे, मतलब वो हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाते थे। वो ऐसा कहते थे कि ये वो हॉन्टेड जगह है, मेरे गांव में ये हॉन्टेड जगह है। ये तो हॉन्टेड कह नहीं सकते कि हार्मलेस थे नहीं, वो किसी को नुकसान नहीं कर सकते थे। वो ये जगह प्लेस ही है। अभी अभी नया नया काम शुरू हुआ है। फ्लैश लाइट में लूँगा बहुत जल्दी। तो आपको शायद पिछला बैकग्राउंड दिख नहीं रहा हो दोस्तों। और ये ज़रूर है कि थोड़ी आवाज़ ज़रूर आती है यहाँ पे, थोड़ी सी आवाज़ ज़रूर आती है। तो देखो, आपको भी हल्की हल्की आवाज़ सुनाई दे रही होगी, सुनना आपने। अगर सुनाई दे तो आपने कमेंट जरूर करना, सुन लो। सुन लिया आपने। पर ये हार्मलेस है, ऐसा कोई टेंशन नहीं है। पर ये हॉन्टेड जगह है, क्योंकि मुझे कोई अपने गांव वालों ने बताया कि वहाँ का बना लो, तब मैं यहाँ पर बना। और आप लोगों के साथ भी शेयर कर रहा हूँ ये बात। तो यहाँ पे ऐसी जगह है, थोड़ा इधर आइए यहाँ पे। और यहाँ से ऊपर चलते थे, यहाँ से ऐसे। तो यहाँ पे पूरा सिस्टम था ये उनका। तो जो यहाँ पे था, ये जो सिस्टम है जगह है, यहाँ पे वो बैठा करते थे। यहाँ पे वो 7 लोग यहाँ पे, उनके सर पर अचानक मतलब अपने आप आग जलती थी, यहाँ बैठते थे वो लोग। ये थी उनकी हॉन्टेड जगह। तो आज के लिए ये छोटी सी वीडियो, तो ज़्यादा लंबा नहीं जाऊँगा क्योंकि सिर्फ आप को प्लीज़ दिखा है। थोड़ी आवाज़ आ रही, देखो अभी आ रही, देखो आवाज़। ये आवाज़ जो है ना यहाँ पे कंटिन्यू चलती रहती है। देखो, अब हमारे को ज़्यादा यहाँ खड़ा रहना गलत है। तो दोस्तों आज के लिए नहीं है। थैंक यू, और बने रहना। और नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरा वेट करना। और जैसे सब्सक्राइब करना, बेल आइकन का बटन जरूर दबाना, ताकि आपको हर नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जो कि नई वीडियो मेरी आ जाए। थैंक यू।